हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी की अपने चैनल प्रियम सी बातों पे। लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल है तो आप लोगों के लिए एक बहुत ज़रूरी सूचना है। उन लोगों के लिए जो ग्रुप सी टाइपिंग और ग्रुप डी का मेंस का इंतज़ार कर रहे हैं, पूरी तैयारी जोरों शोरों से कर बैठे हैं, लेकिन जो डेट है वो जारी नहीं हो रही है। तो फ्रेंड्स, उन लोगों के लिए एक ज़रूरी सूचना है। वो क्या है तो ध्यान से वीडियो बने रहे और ना चैनल पर नए हो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। एक बार फिर से कह रहा हूँ, फिलहाल आप सभी लोग तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो क्योंकि सब्सक्राइब जरूर करके रखते हो। फ्रेंड्स चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले इसमें दिया गया है कि ये नॉलेजफुल है, आपको मैं बता देता हूँ। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे पड़ी हुई है। अगर किसी को भी शंका हो तो जा करके इलाहाबाद हाई कोर्ट .nic.in लिख करके इसको देख सकता है। मेरा नाम माने तब भी उस पर जाकर चेक कर सकता है। फ्रेंड्स ठीक है, देखिए इस पे लिखा गया है अपॉइंटमेंट टू एक्टिंग चीफ जस्टिस ऑफ द कॉमन हाई कोर्ट फॉर द यूनियन टेरिटरी फॉर एंड कश्मीर एंड यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख वाइड नोटिफिकेशन। जो भी इनका नोटिफिकेशन नंबर हो मुझसे नहीं पता, ठीक है। डेट 8 दिसंबर 2020। ट्रांसफर्ड इज अ जज फ्रॉम द हाई कोर्ट कोलकाता वाइड नोटिफिकेशन के जो भी हो। डेट 31 दिसंबर 2020 एंड वाज सर्न इज अ जेड जज फ्रॉम द हाई कोर्ट ऑफ कोलकाता जनवरी 5 2021। अपॉइंटमेंट टू प्लेटफॉर्म ड्यूट्स ऑफ द ऑफिस ऑफ द चीफ जस्टिस एट हाई कोर्ट कलकत्ता विथ इफेक्ट फ्रॉम 19 अप्रैल 2021। वाइड नोटिफिकेशन टूक ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ इलाहाबाद हाई कोर्ट ऑन अक्टूबर 11 2021। 11 टू सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया 2023। ठीक है, 13 तारीख 2023 तक इनका मतलब एक हाई कोर्ट की जो अभी तक जज की बात चली आ रही थी फ्रेंड सामने कि उनको जो है अभी तक ज्वाइन नहीं हुई है, इसकी वजह से लेट हो रहा है। तो मैं आप सभी लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि अब जो है इन जज जिनका नाम है जस्टिस राजेश बिंदल सीजेट, क्या नाम है, जस्टिस राजेश बिंदल जी का अब जो है पोस्टिंग इलाहाबाद हाई कोर्ट में हो चुकी है। सो देख लीजिए इनका फुल नोटिफिकेशन, डेट ऑफ बर्थ वगैरह हम लोगों से उससे क्या मतलब है, लेकिन ज्वाइनिंग एट इलाहाबाद इनका 11 तारीख 10वां महीना 2021 जब दिया गया था, तो इनको फिर से कोलकाता कास्ट में ट्रांसफर कर दिया जाए। लेकिन फिर इनको 2023 13 फरवरी 2023 को अब इनको जो है यहाँ पे फिर से जो है इनका ट्रांसफर कर दिया गया है और फिर से ये अब कमान संभाल चुके हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट की। तो जो लोग अभी तक कह रहे थे फ्रेंड्स कि इसकी वजह से इलाहाबाद हाई कोर्ट टाइपिंग टेस्ट और उसमें देरी हो रही थी, फ्रेंड्स ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें इसकी वजह से कोई देरी नहीं हो रही थी, लेकिन अब जो है जल्द से जल्द आप लोगों के एग्जाम कंडक्ट कराए जा रहे हैं, क्योंकि कराए जाएंगे, क्योंकि इनकी जब जहाँ जहाँ इन्होंने काम किया है वो बहुत ही मोस्ट इंफॉर्मेटिव रहा है, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है इनका कार्यावधि। तो इसके लिए अब जो है जजमेंट का भी कोई दिक्कत नहीं रहा कि अब जज जो है क्लियर हो चुके हैं, यही रहने वाले हैं। अब उसके बाद में एक दो और मुद्दे थे कि उनको जो है अभी तक जो है सेंटर सब अवेलेबल नहीं हो पा रहा है एनटीए। तो फ्रेंड्स देखो, ऐसा कुछ भी नहीं है। एनटीए जो सेंटर अवेलेबल होने थे वो 100% हो जाए, क्योंकि जब टीयर 1 में इतने सारे सेंटर्स चाहिए थे तब उनको मिल गए। तो अब आधे से आधे भी बचे नहीं हुए हैं पे जो स्टूडेंट है, तो उनको अब सेंटर नहीं मिलेगा। ऐसी ऐसी जो गलत अफवाहें हैं वो मत फैलाइए, क्योंकि जब सेंटर क्यों नहीं मिलेगा भाई, हम पैसा देते हैं सेंटर तुरंत मिल जाएगा। ठीक है, तो आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें ऐसा कुछ भी नहीं है, जो कि एनटीए खुद चाह रही है कि अभी वो थोड़ा लेट करके पेपर को कराएगी। ठीक है, अब लेकिन ज़्यादा लेट अब नहीं होने वाला। कम से कम 15 तारीख से लेकर के 25 तारीख के अंदर आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। और ध्यान देना, जैसे ही एडमिट कार्ड जारी होते हैं उसके केवल और केवल 5 दिन के अंदर आपके पेपर होने वाले हैं। तो आप लोग तैयारी को फुल तरीके से जारी रखो, जैसे ही कोई नया अपडेट आता है आपको हम तुरंत प्रोवाइड करेंगे। चलिए मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।